फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो 15 जुलाई के बीएसएससी के टाइपिंग टेस्ट में कुछ गड़बड़ी हुआ था। कंटेंट जो था 5 मिनट में ही गायब हो गया था और किन्हीं का टाइपिंग पूरा नहीं हो पाया था। इस प्रकार से यदि देखा जाए तो प्रत्येक दिन लगभग 10,000 स्टूडेंट का टाइपिंग लिया जा रहा है, क्योंकि लगभग 45,000 स्टूडेंट जो हैं क्वालिफाई हुए थे टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो 9,000 के लगभग है, तो किन्हीं का टाइपिंग पूरा नहीं हुआ था। तो कंटेंट गायब होना एक धांधली तो नहीं कहा जा सकता है, बट टेक्निकल प्रॉब्लम कहा जा सकता है। और इस टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण हमको लगता है कि आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है दोबारा ज़रूर लिया जाएगा, क्योंकि एक शेड्यूल फिक्स था। तो 17 तारीख का जब आपका एग्ज़ाम हो जाएगा तो आप अपना आवाज़ उठाते रहिए, तो आयोग को ध्यान रहेगा कि हाँ उस दिन गड़बड़ी हुआ है, और आयोग ज़रूर दोबारा एग्ज़ाम लेने का प्रयास ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें आप लोगों की कोई गलती नहीं है। यदि कंटेंट गायब हो गया था तो ये टेक्निकल प्रॉब्लम था, और इस टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण आप लोगों के भविष्य के साथ धोखा नहीं हो सकता है। तो आपका एग्ज़ाम लिया तभी जाएगा, आप अपना आवाज़ उठाते रहिए कि हर माध्यम से, है ना। तो आज इस वीडियो में मेरा बस इतना ही है। धन्यवाद।